आप यूट्यूब पर शॉर्ट रील या कॉमेडी वीडियो बनाते हो तो आपको साउंड इफ़ेक्ट ढूँढने में काफ़ी परेशानी आती होगी। तो आज मैं आपको बताऊँगा कि फ्री कॉपीराइट साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से लें। चलिए मैं आपको बताता हूँ। ये साइड में स्क्रीन देख रहे हो, सबसे पहले आपको गूगल या क्रोम कुछ भी ओपन कर लेना है। उस पर लिखना है माई इंस्टेंट, ये लिख के सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद सबसे पहली साइट जो आएगी इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये खुलकर आ जाएंगे आपके सामने, देख सकते हो आप लोग। अब ये साउंड इफ़ेक्ट खुलकर आ चुके हैं। अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ बजा के। अब बात आती है ना डाउनलोड कैसे करें। तो सब मैं आपको बताऊँगा। डाउनलोड अब आपके सामने खुलकर आ जाएंगे। ये लिखे है डाउनलोड MP3, इस पर डाउनलोड करके देखिए हो चुका है डाउनलोड। ये मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।